शहद को खाकर दूर हो सकती है ये समस्याएं। नंबर 1, खांसी होगी दूर। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं जो कफ और खांसी की समस्याओं से राहत दिला सकते हैं। नंबर 2, रोजाना शहद को खाने से स्किन समस्याओं से राहत मिलती है और फेस पर निखार आता है। नंबर 3, शहद को खाने से मेटाबॉलिज्म तेज होता है और वजन कम करने में मदद मिलती है। नंबर 4, गले की खराश की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी शहद काफ़ी फायदेमंद होता है। नंबर 5, शहद में एंटीऑक्सीडेंट तत्व मौजूद होते हैं जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और इन्फेक्शन से भी छुटकारा दिला सकता है।